अल्लाह ताला इंसान को कभी तन्हा नहीं छोड़ता। आप जितना भी उससे दूर हो जाएं, जब आप पर मुश्किल वक्त आएगा, जिनसे आप उम्मीदें लगाए इंतजार में बैठे होंगे, वो आपको उस वक्त ठुकरा देंगे, लेकिन अल्लाह ताला को आप तब भी अपने साथ पाएंगे। एक बार पुकारेंगे और वो आपकी सुनेगा। वो कहेगा, मेरे बंदे, मैं मौजूद हूँ, तू मुझे सुना। मैं तब भी मौजूद था जब गफलत में तू मुझे बुलाकर दूसरों को अपना सब कुछ समझता था, दूसरों को वक्त देता था और मेरी नाफरमानियां करता था। मैं आज भी मौजूद हूँ तुझे सुनने के लिए।